दादी की दिलचस्प कहानी। एक दिन दादी अम्मा अपने पूते पूतियों को कहानी सुना रही थी। वो सब शौक से उनके गर्द बैठे थे। दादी ने कहानी का आगाज किया। बहुत पहले की बात है, एक जंगल में एक हाथी, एक मछली और एक सांप रहते थे। तीनों आपस में गहरे दोस्त थे, लेकिन उनकी आदतें बहुत मुख्तलिफ थीं। हाथी ज़मीन पर शान से चलता, मछली पानी में खुशी से तैरती और सांप तेजी से बल खाता हुआ चलता था। एक दिन जंगल में कहत पड़ गया। दरख्त सूखने लगे और पानी के चश्मे खश्क होने लगे। सभी जानवर परेशान हो गए। हाथी ने कहा, हमें मिलकर कुछ करना चाहिए। मछली ने कहा, मैं दरिया के अंदर जाकर देखती हूँ कि कहीं पानी बचा है या नहीं। सांप ने कहा, मैं अपनी बल की गहराई में जाकर मालूम करता हूँ कि कहीं ज़मीन के अंदर पानी है या नहीं। तीनों दोस्तों ने मिलकर पानी ढूंढने की कोशिश की और आखिरकार एक गहरा चश्मा ढूंढ लिया। इस चश्मे से पूरे जंगल को पानी मिला और सब जानवर खुश हो गए। दादी अम्मा ने मुस्कुराते हुए कहा, देखो बच्चों, दोस्ती और मेहनत हमेशा कामयाबी देती है। बच्चे खुशी से तालियां बजाने लगे।